आपका इम्यून सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर होगा, फ्लू, नज़ला, जुकाम खत्म हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। कुकिंग एट फोर्थ फ्लोर में खुशामदीद। एक छोटी सी रेमेडी है जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ, स्पेशली सर्दियों के लिए थी और मैंने कहा कि मैं आपको बता दूं। आजकल बच्चों को बहुत जुकाम हो रहा है, इम्यून सिस्टम बच्चों का और डाइजेस्टिव सिस्टम बच्चों का खराब हो रहा है, बहुत सी बीमारियां आ रही हैं क्योंकि बारिशें नहीं हो रही हैं और इनकी वजह से जो है बहुत सी मसले मसाइल आ रहे हैं। तो मैंने कहा आज मैं आपको एक छोटी सी रेमेडी बता दूं। बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है। 2 ऑरेंज लिए हैं हमने, लेगनीस का खारिज शहद होता है इसलिए मैंने ये रख लिया है, मेरे पास अवेलेबल यही था। हमने अदरक ले लिया है, हमने इतना सा अदरक एक छोटा सा ले लेना है और हमने एक ये ले लेना है लहसुन का पीस। हमने सबसे पहले ऑरेंज को ऐसे काट लेना, ऐसे ही मैंने दूसरे का भी काट लेना। ये कैप मैंने इनकी साइड पे रख दी है। एक छोटा सा बाउल लेना है, इसको इधर रख लेंगे और ये इधर से ऐसे कट लगाएंगे हम। और इसको ऐसे काट लेंगे। इसको काटने के बाद हमने इसको ऐसे निकाल लेना। ये बहुत इजी रेसिपी है, इजी है। आप घर में आपके अवेलेबल सारी चीज़ें होती हैं, आप इसको कर सकते हैं। आजकल बहुत सी बीमारियां आ रही हैं, बहुत बच्चे बीमार हो रहे हैं। हमारी माएँ जो हैं, हमारी बहनें जो हैं बहुत ही परेशान हैं कि बच्चों का ज़ुकाम कैसे ठीक किया जाए। तो ये उसके लिए रेमेडी है। ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया यहाँ से और इसके अंदर हम ये 1 चम्मच डालेंगे और ये डाल के हम इसके अंदर से ये बीज भी निकाल लेंगे। ठीक है, बहुत ही आसान है। मैं अपनी बहनों के लिए ये रेसिपी लेके आई हूँ कि मेरी बहनें जो परेशान हैं वो इसका यूज़ करें, अपने बच्चों को कराएं तो उनके बच्चों को ये जो फ्लू होता है, जो उनके डाइजेस्टिव सिस्टम का मसला है वो हल हो जाएगा। ये ऐसे आपने गोल घुमा के अंदर से बीज निकाल लेने हैं। इनको रख देना है हमने साइड पे। अब हम लेंगे एक ये लहसुन, इसको काट लेंगे, छिलका इसका उतार लेंगे और इसके छोटे छोटे पीस कर लेंगे। पहले मैं ऐसे काट लूँगी इसको। आजकल लोग बहुत परेशान रहते हैं, कहते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं छोटे, ज़ाहिर है बच्चों ने घूमना है, बच्चों को हम रोक नहीं सकते किसी भी चीज़ से, खेलने से नहीं रोक सकते। बच्चों ने खेलना है। जो छोटे बच्चे होते हैं चलना स्टार्ट करते हैं, मेरा छोटा सा बेबी है, उसने अभी से चलना स्टार्ट किया है, तो बहुत परेशानी रहती है। सॉक्स पहना रही हूँ उसको, शूज़ पहना रही हूँ कि इसको ठंड ना लग जाए। फिर मैंने ये रेमेडी देखी, मैंने कहा कि क्यों ना मैं अपने बेबी को इस रेमेडी से ठीक कर लूँ। ठीक है, तो मैंने ये रेमेडी यूज़ की और मेरे बेटे का जो ज़ुकाम है वो ठीक हो गया। अब उसको बिल्कुल भी ज़ुकाम नहीं है। आपको पता है कि ये लहसुन और जो अदरक है, ये वैसे भी कहते हैं कि नज़ला ज़ुकाम हो, खांसी हो, आप जो है अदरक वाली चाय पिएं, लहसुन वाली चाय पिएं। लहसुन भी बहुत अच्छा है। लहसुन वैसे भी आप शहद में पीस के, शहद में डाल के अगर लहसुन दें तो आपके बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये मैंने छोटे छोटे इसके पीस कर लिए। ये मैं इसके अंदर डाल दूँगी ऐसे। ये मैं हाफ इसके अंदर, दूसरे के अंदर डाल दूँगी। डाल के आपने अंदर की तरफ इसको दबा देना है। ये देखें, ऐसे ही इसको आपने अंदर की तरफ दबा देना है ताकि इसका जो जायका है वो इसके अंदर चला जाए। हमने लेना है अदरक, इसके ऊपर से छिलका हमने उतार लेना।
अदरक आपको पता है, अदरक तो बहुत ही अच्छा होता है। ये जब आपको नज़ला ज़ुकाम होता है, हमारे जो बाहर के लोग होते हैं वो अदरक वाली चाय बहुत यूज़ करते हैं, सिर्फ इसीलिए कि इससे नज़ला ज़ुकाम नहीं होता। ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम आपका ठीक रहता है, इम्यून सिस्टम आपका इससे ठीक रहता है। तो आप इनको ज़रूर यूज़ करें, अदरक को अपनी चाय में भी यूज़ किया करें। और अब मैं इसके छोटे छोटे पीस कर लूँगी। ये अब आपने छोटे छोटे पीस जो हैं इसके अंदर डालने, ऐसे ही छोटे छोटे पीस करके, जैसे आपने लहसुन के किए थे वो करके आपने डाले थे इसके अंदर, वैसे ही आपने अदरक के छोटे छोटे पीस कर लेने। और आपने इसके अंदर भी ऐसे ही छोटे छोटे पीस जो हैं करके डाल देने हैं। आप जब ये रेमेडी यूज़ करेंगे तो आपको ख़ुद फ़र्क नज़र आएगा कि आपके बच्चों का ज़ुकाम जो है वो कम हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता सूखना शुरू हो जाएगा आपके बच्चों का ज़ुकाम। तो ये आप रेमेडी अपने घर में ज़रूर यूज़ कीजिएगा। इतना टाइम देते, आजकल तो जो ऑरेंज है वो सारे ही लोग यूज़ कर रहे हैं, सर्दियाँ आ गई हैं धूप में, और स्पेशली ऑरेंज जब भी आपने खाना है, आपने ऑरेंज जो है धूप में खाना है, शाम के टाइम आपने ऑरेंज नहीं खाना। जी फ्रेंड्स, अब मैं खोलूँगी शहद को। खालिस शहद आपने लेना है। ये मैंने लिया है लेगनीस का, मेरे पास अवेलेबल यही था और ये खालिस होता है। शहद की पहचान ये है कि अगर तो आपका शहद जम रहा है, आप देखेंगे कि नीचे से जमना शुरू हो जाता है शहद, और ये देखिए मैंने फ्रिज में रखा था और ये जमा नहीं है बिल्कुल भी। इसको मैं अब डालूँगी इसके अंदर 1 टेबल स्पून। ये मैंने शहद लिया और ये देखें, ये इसको इसके अंदर मैं डाल दूँगी। ऐसे ही मैं 1 चम्मच और लूँगी और इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसको कवर कर दूँगी, इनकी कैप्स इनके ऊपर ऐसे डाल के तकरीबन 2 घंटे के लिए हम इसको ऐसे ही पड़ा रहने देंगे, ताकि इसके अंदर तक ये जो है जज्ब हो जाए, अदरक, लहसुन और शहद जो है इसके अंदर तक, इसकी जो है टेस्ट जो है वो चला जाए इसके अंदर तक। तो मैं इसको 2 घंटे के लिए ऐसे ही रख दूँगी। फ्रेंड्स, 2 घंटे हमारे हो चुके हैं। इनके कैप्स जो हैं वो अलहदा कर लूँगी मैं। अब हम निकालेंगे इनका जूस। तो जूस निकालने के लिए हमने एक ले लेना है गिलास। ये मैंने ले लिया है एक गिलास ट्रांसपेरेंट। वैसे तो आप जो है माल्टे की जो मशीन होती है जूसर, आप उससे भी इनका जूस निकाल सकते हैं। मैं आपको ऐसे दिखाऊंगी कि आपने इनका जूस कैसे निकालना है। ये देखें, ताकि ये अंदर मिक्स हुआ होता है। तो इस तरह हमने इनका जूस निकाल लेना है। ये देखें, और ये देखें, अब आप देख सकते हैं ये अंदर से बिल्कुल खाली हो चुका है। आपने क्या करना है, आपने एक और गिलास लेना है, इसको आपने इस पे रख देनी है छाननी, और उसमें डालना है ये जूस निकाला है हमने, ये डालना है इसमें, को साइड पे रख देंगे। और ये देखें आपका जो जूस है वो रेडी हो चुका है। ये ऐसे ही आपने जो है पी लेना है, अपने बच्चों को पिला देना है। इससे ये है कि आपका इम्यून सिस्टम जो है वो अच्छा होगा, बेहतर होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर होगा, फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम जो भी आपको लगा हुआ है, जैसे भी आपका वो इससे ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें अदरक, लहसुन और शहद जो है इसमें मिक्स किया गया है और इसकी ग़िज़ाइयत इसमें शामिल है। अगर आपको मेरी रेमेडी पसंद है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आप बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।